आज हम लोग सीखेंगे कि कोई भी नंबर का स्क्वायर रूट का वैल्यू कैसे हम लोग निकाल सकते हैं, वो भी सेकंड्स में, जस्ट लाइक द क्यूब रूट एंड आई शोड यू। स्क्वायर रूट के लिए भी आपको 1 से लेके 10 का जो स्क्वायर है वो याद रखना पड़ेगा, वो साइड में लिख लेना पड़ेगा, देन दिस विल बी इजियर फॉर यू। यू कैन टेक आउट स्क्वायर रूट ऑफ एनी नंबर। नाउ यहां पे ये नंबर दिया गया, इसको हम लोग कैसे करेंगे, स्क्वायर रूट है, इसका मतलब दो दो करके हमें पैर निकालना है। एक 96 का पैर हो गया, एक 40 का पैर हो गया। करना कैसा है, इस नंबर का यूनिट डिजिट देखो, ये क्या है, 6 है। अब ये 6 जो है वो यहां पे रिजल्टेंट पे कहां पे 6 यूनिट डिजिट पे आ रहा है, रिजल्टेंट पे 1 4 9 यहां पे 6 आ रहा है, 5 6 यहां पे 6 आ रहा है, और कहीं पे 6 नहीं है। तो ये 6 जो है ये 4 स्क्वायर दे रहा है, और ये 6 जो है ये 6 स्क्वायर दे रहा है। इसका मतलब इसका जो यूनिट डिजिट होगा आंसर में वो आपका या तो 4 आएगा या फिर 6 आएगा। अब इसके आगे एक नंबर आना चाहिए, वो कैसे पता चलेगा, ये 40 बताएगा वो क्या आएगा। 40 जो है वो यहां पे रिजल्टेंट में किसके किसके बीच में है, यहां पे देखा जाए तो 36 और 49 के बीच में 40 आ रहा है, और 36 और 49 के बीच में अगर 40 आ रहा है तो कौन सा छोटा नंबर है, 6 छोटा नंबर है। 36 छोटा नंबर है जो कि 6 स्क्वायर दे रहा है, तो यहां पे 6 आएगा, यहां पे भी 6 आएगा। अब प्रॉब्लम यहां पे है कि 64 का स्क्वायर ये देगा या 66 का स्क्वायर ये देगा, ये कैसे पता चलेगा, ये पता चलेगा यही जो 6 निकला है उसका नेक्स्ट वैल्यू के साथ इंटू कर दो। 6 7 का क्या है, 42 है। अब इसी को इसके साथ कंपेयर करना है। अगर ये इस वाले रिजल्टेंट से छोटा है तो छोटा नंबर पकड़ो, अगर ये इस वाले रिजल्टेंट से बड़ा है तो बड़ा नंबर पकड़ो। फिलहाल के लिए 42 के हिसाब से छोटा है तो हमें छोटा नंबर ही पकड़ना पड़ेगा, दैट इज 64। इसका आंसर 64 है। आई विल गिव यू वन क्वेश्चन, यू टेल मी द आंसर।